भाई जानवरों के फनी और मजेदार करना में देखकर आज हंसी नहीं रुकने वाली है। सबसे पहले देखो बिल्लू भाई यहाँ पर आराम से खाना खा रहा होता है और तभी ऊपर से इस कबूतर बर्फ में बड़ी आराम से उड़ पा रहा है। और ये वाला कमजोर कबूतर को देखो जो कि थोड़ा ही उड़ता है और तभी बिल्लू भाई आकर बोलता है, अबे साला इसको क्या हुआ? ये तो बहुत अच्छा आदमी था, लेकिन मैं क्या बोलूं, कम उम्र में हम सबको छोड़कर चला गया। नहीं नहीं ऐसा नहीं हो सकता, थोड़ा देखूं तो। यहाँ पर कुत्तर और बिल्लू मिलकर इस छोटे से चूहा को ढूंढ रहे हैं और चूहा तो बहुत मेहनत से छोटे से पाइप के अंदर घुसा है। चूहा के बच्चे जल्दी यहाँ से निकलो नहीं तो तेरे को खा जाएंगे। और तभी